5 वोल्ट का है, एक ख़राब हो चुका था, कांटेक्ट नहीं हो रहा था अच्छा। डिस्प्ले। और दूसरा बात है ऐसा जो पीएफ है ना, पीएफ ख़राब था और देखिए फटा हुआ है, तो उसको डिसकनेक्शन भी था, सब कर दिया हो और बस सही हो गया। दिखाते हैं आप सभी को।